जैसे ही मक्का बाजार में आता है ना, जाता हूँ तुरंत खरीद के लाता हूँ और सबसे पहले यही बनाता हूँ। तो बड़े दिनों से मैं मक्के का इंतजार कर भी रहा था और आज मुझे फाइनली मिल ही गया। तो फिलहाल 1 कप मक्के को मैंने 7 से 8 मिनट के लिए उबलते पानी में डाल दिया है। फिर इसके बाद एक पैन में मैंने ले लिया है 1 से 1.5 छोटे चम्मच बटर और बारीक कटा हुआ लहसुन। ये जो बारीक कटा हुआ लहसुन है ना, मैंने उसे डाल दिया है 1 छोटे चम्मच और साथ में जो मक्के उबाल लिए है उसे भी डाल देंगे। अब मक्के को भी 7 से 8 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। फिर गैस बंद करके मैंने डाल दिया लाल मिर्च पाउडर, नमक, धनिया, थोड़ा सा नींबू का रस और चाट मसाला। ये सब चीज़ ना आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और आखिर में मैंने अपने टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा नींबू ऐड कर दिया है और फिर इसे सर्व कर लेंगे।